हेलो दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए एक लाया हूँ कोरियो वॉशिंग मशीन का रिव्यू लेकर। ये देना इतना ज़रूरी इसलिए था क्योंकि जब मैं भी मार्केट में एक वॉशिंग मशीन ढूंढ रहा था तो मेरे मन में भी बहुत से ख्याल आए थे कि क्या कोरियो की मशीन लेना सही रहेगा। इसीलिए सभी उन साथियों के लिए जिनके दिमाग में यही सवाल बार बार आता है, चलिए आइए देखते हैं कि क्या कोरियो की मशीन लेना फ़ायदेमंद होगा या नहीं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये 6.5 kg की एक कोरियो की सेमी ऑटोमेटिक मशीन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी कोई फ़िलहाल ढक्कन नहीं दिख रहा है, बट जब ये आई थी तो इसके साथ एक ढक्कन था। नॉर्मली हम उसे यूज़ नहीं करते हैं, इसलिए वो मिसप्लेस हो गया है। अगर इसकी आउटलुक की बात करें तो ये बिल्कुल और ब्रांड्स की मशीन की तरह ही दिखती है। बहुत ही कॉम्पैक्ट है अगर आप बात करें। अगर आपके पास स्पेस क्रंच है एंड आपको पानी की दिक्कत रहती है तो ये वॉशिंग मशीन बहुत ही सही रहेगी। एंड प्राइस की बात भी करें तो मार्केट में ये नॉर्मली 62 to 6500 बिकती है, बट अगर ऑफर्स हों तो ये आपको और सस्ती मिल सकती है। जब मैंने ये मार्केट से परचेज़ करी थी तो उस टाइम ये आफ्टर कैशबैक इन फ्यूचर पे ये मुझे 5600 में पड़ गई थी। सो आई थिंक कि इट वॉज द बेस्ट डील। So talking about the things which I got with this is ये आउटलेट पाइप है, इनलेट पाइप नहीं है। Why I have removed this pipe? Because मेरे पास टैप की प्रॉब्लम थी, तो मैं इस पाइप को यूज़ करके अपनी वॉशिंग मशीन को ईजिली फिल कर लेता हूँ। दिस हुक इज़ यूज्ड टू कीप दिस पाइप इंटैक्ट in the back here, but I have removed this pipe and I'm using it as a inlet. You get a inlet pipe also, but वो बहुत छोटी है एंड उसमें प्रेशर इतना अच्छा नहीं बन पाता है। एंड ऑल्सो मेरे पास जो मेरे घर में टैप लगे हुए हैं वो बहुत बड़े थे एंड मेरे को कनेक्टर नहीं मिल रहा था, इसलिए आई यूज दिस। इधर आप देख सकते हैं कि 3 knobs हैं। दिस इज़ द वॉश टाइमर विच यू यूज टू वॉश योर क्लोथ्स, and this setting you will select that how hard you want to wash the clothes. 3 settings are there. One is heavy, one is normal, and the third is drain. If you want to drain the water, you will use the drain option. And the third one is used for the drying, like how much time you want to run the dryer. So if you want to insert the water in the dryer, you have to insert from this inlet. If you want to insert the water in the washing tub, then you will use this. So there are 2 सेपरेट इनलेट्स फॉर दिस। ड्रायर की बात करें तो ड्रायर भी इसका नॉर्मल है कि थोड़ा हार्ड रहेगा। सो कैपेसिटी नॉर्मल है, काफ़ी अच्छी कैपेसिटी आ जाती है इसमें। आप अगर बेडशीट भी डालते हैं तो बहुत अच्छे से काम करती है। तो अभी तक का मेरा इसके साथ बहुत ही अच्छा तालमेल रहा है कि हाँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आई है इसको यूज़ करते हुए। इट्स बीन 4 months ऑलरेडी एंड बहुत अच्छे से चल रही है, मुझे कोई कंप्लेंट्स नहीं है। एक बात का ध्यान रखिएगा कि आप थोड़ा टाइम यूज़ करने के बाद देखेंगे कि जो इसका लिड फिल्टर है वो भर जाएगा, बिकॉज जब हम कपड़े धोते हैं तो सारा गंद इसमें जमा हो जाता है। तो इट माइट हैपन दैट आपको थोड़ी डिफ़िकल्टी फेस हो कि इसको रिमूव कैसे करना है, क्योंकि फर्स्ट टाइम मुझे भी समझ में नहीं आ रहा था क्योंकि यहाँ पे कोई मैकेनिज्म दिख नहीं रहा है। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर इसको रिमूव करना हो तो आपको इसको हल्का सा प्रेस करके एंड ऊपर से आपको नीचे की तरफ प्रेस करना है इसको एंड पुल करना है। जैसे ही आप इसको पुल करेंगे ये बाहर आ जाएगा। क्योंकि नॉर्मली हम सोचते हैं नई मशीन है कि क्या हमें फोर्स लगानी चाहिए कि नहीं, तो ये मुझे तब पता चला जब मैं बिग बाज़ार जाके वहाँ उनसे पूछ के आया तो उन्होंने मुझे ये बताया कि इसको ओपन कैसे करना है। बाकी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इफ़ यू आर हैविंग अ बजट क्रंच एंड यू आर नॉट स्पेसिफिकली लुकिंग फॉर अ बिग ब्रांड, एंड यू कैन गो फॉर दिस वॉशिंग मशीन।